रहमान रहीम मोहम्मद इमरान नसीम। जिन लोगों ने इंग्लिश की टाइपिंग क्लियर कर ली उसके बाद उनको उर्दू टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। तो उर्दू टाइपिंग का जो टेस्ट है वो इन पेज पे लिया जाएगा। इसका तरीक़ेकार ये होता है कि 25 वर्ड पर मिनट है, तो उन्होंने एक पैरा बनाया होगा जो आपको प्रिंट निकाल के आपके हाथ में देंगे। उसके ऊपर 125 वर्ड लिखे होंगे और जबकि उसका टाइम होगा 5 मिनट, यानी 1 मिनट में आपने 25 वर्ड लिखने हैं। तो वो आपने जो पैरा है वो आपने 5 मिनट में कंप्लीट करना है। जिसका 5 मिनट में कंप्लीट हो गया वो क्लियर हो जाएगा, और जिसका 5 मिनट में क्लियर नहीं होगा वो क्लियर नहीं होगा और वो क्वालिफाइड नहीं करेगा। और इसमें एक अहम बात ये है कि जिस बच्चे ने वो पैरा मसलन 3 मिनट में मुकम्मल कर लिया तो उसने वो क्वालिफाइड हो जाएगा, लेकिन उसको चाहिए कि वो पैरा मुकम्मल करने के बाद दोबारा टाइप करता रहे जब तक 5 मिनट उसके पूरे नहीं होंगे। उसका फ़ायदा उसको ये होगा कि वो उसकी जो स्पीड है वो ज़्यादा निकलेगी। मसलन उस पैरे के 5 मिनट है तो उसने वो 3 मिनट में कंप्लीट कर लिया, 2 मिनट में फिर उसने दोबारा उसी पैरे को लिखा तो वो उसका जो वर्ड है वो ज़्यादा हो जाएंगे, 25 से ज़्यादा हो जाएंगे। और अगर उन्होंने मेरिट में वो काउंट किया तो उसके वर्ड ज़्यादा होंगे। इस बात का ख्याल रखना। उसके बाद इसका भी तरीक़ेकार ये है कि आपको टाइपिंग आनी चाहिए। इन पेज की बहुत मुश्किल टाइपिंग होती है, ये प्रैक्टिस के बगैर नहीं आ सकती। तो प्रैक्टिस करें आप जब तक टेस्ट नहीं लिया जाता। अगर आपकी इन पेज की टाइपिंग ठीक है तो इंग्लिश में इतनी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। इंग्लिश में फिर आपको सिर्फ वर्ड की पहचान होनी चाहिए कि मेरा कौन सी फिंगर के नीचे कौन सा वर्ड। उर्दू की टाइपिंग जब आप स्टार्ट करेंगे तो आपको कहेंगे कि इन पेज का पेज ओपन कर लें, या फिर वो खुद ही आपको ओपन करके दे देंगे। तो आपने वो इन पेज ओपन कर लेना है। उसके ऊपर सबसे पहले वो कहेंगे कि इसमें अपना नाम लिख लें, नाम लिखेंगे, फिर बल्दियत लिखवाएंगे और फिर रोल नंबर आपका जो भी होगा वो आपको लिखना होगा। तो उसके बाद वो कहेंगे कि अभी आपने स्टार्ट नहीं करना। जब हम कहेंगे तो फिर आपने स्टार्ट करना है। वो निगरान उधर होंगे, जब सबको वो पेपर दे देंगे जिसके ऊपर वो पैरा लिखा होगा तो उसके बाद आपको कहेंगे कि स्टार्ट करें। तो फिर आपने स्टार्ट करना है। इसका तरीक़ेकार यही है कि आपने वो जो पेज है वो आपने सामने रख लेना है और स्टार्टिंग में आपने देखना है कि जो मैं लिख रहा हूँ वो सही है। बाद दफ़ा ये भी होता है कि कीबोर्ड के ऊपर जो है कैप्स लॉक वो प्रेस किया होता है और आप उधर देखते नहीं हैं और लिखते जाते हैं, और जब थोड़ी देर के बाद 2-3 मिनट के बाद देखते हैं तो उधर सारा ख़राब हुआ होता है। आपने ऐसा हरकत नहीं करना। आपने सबसे पहले कैप्स लॉक देखना है, ऑन है ऑफ है। और इसका सही तरीका ये है कि 2-3 लफ्ज़ लिखें, चेक करें और देखें कि वाकई सही है, तो फिर आपने स्टार्ट करना है। तो उसके बाद आप लिखते जाएं। इंशाल्लाह अगर आपकी टाइपिंग उर्दू में सही हुई तो ये इतना बड़ा टारगेट नहीं होता, 25 वर्ड पर मिनट इजीली क्लियर हो जाता है। बाकी मेरी दुआएं हैं अल्लाह ताला आपको कामयाब करे और आपको सही रिज़्क़ हलाल अता फरमाए। आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।